Hello dear students, this is Daisy ma'am and today we are going to continue with the book exercise and today we will solve long answer type questions. So let's start. Question number 1. Two balls are moving in mutually opposite directions along a straight line, collide at some instant. Show forces acting between them. What happens to the balls after collision? Answer is, the speed of the two moving balls will exchange and they will retrace their path if collision is elastic. Second part answer is, contact forces will act between the two balls. Question number 2. One end of a spring is kept fixed while the other end is stretched by a force capital F as shown in the given diagram. So, yahan pe aap dekh sakte hain ki spring hai, uska ek end ko fix kiya gaya hai aur dusre end pe force apply kiya gaya hai, usko stretch kiya gaya hai. To yahan pe aapko kya find out karna hai? First, copy the diagram and mark on it the direction of the restoring force. आपको इस diagram को copy में बनाना है और इसमें restoring force के का जो direction है उसको show करना है. Second, name one instrument which works on the above principle. इसमें आपको उस instrument का नाम लिखना है जो इस principle पे काम करता है. यहाँ पे मैंने question number 2 का answer आपको figure बना के दिखाया है. Figure में आप देखेंगे कि restoring force का जो direction है वो applied force की opposite direction में show हो रहा है. इसका स्टेटमेंट लिखा हुआ है, द डायरेक्शन ऑफ रिस्टोरिंग फोर्स व्हाइल स्ट्रेचिंग द स्प्रिंग विल बी ऑपोजिट टू द डायरेक्शन ऑफ अप्लाइड फोर्स. सेकंड पार्ट का आंसर है स्प्रिंग बैलेंस. स्प्रिंग बैलेंस वर्क्स ऑन द प्रिंसिपल ऑफ रिस्टोरिंग फोर्स. क्वेश्चन नंबर 3. व्हाई डू वी फॉल इन द फॉरवर्ड डायरेक्शन व्हेन अ मूविंग बस ब्रेक्स टू अ स्टॉप एंड फॉल्स बैकवर्ड व्हेन इट एक्सेलरेट्स फ्रॉम रेस्ट. व्हिच लॉ ऑफ मोशन इज इन्वॉल्वड हियर? आंसर इज, it happens because initially the bus as well as passengers are in a state of motion. When the bus suddenly stops, the lower part of the body of a passenger comes at rest, but the upper part of his body tends to maintain his state of motion due to inertia of motion and consequently experiences a forward push. Question number 4. State Newton's first law of motion. Why is it advised to tie any luggage kept on the roof of a bus with a rope? फर्स्ट पार्ट का आंसर है, द सेकेंड लॉ ऑफ मोशन स्टेट्स दैट रेट ऑफ चेंज ऑफ मोमेंटम ऑफ एन ऑब्जेक्ट इज डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू द अप्लाइड अनबैलेंस्ड फोर्स एंड द चेंज इन मोमेंटम टेक्स प्लेस इन द डायरेक्शन ऑफ अप्लाइड फोर्स. आंसर ऑफ सेकेंड पार्ट, व्हेन अ मूविंग बस और कार सडनली स्टॉप्स, द लगेज ऑन इट्स रूफ टेंड्स टू कंटिन्यू इन इट्स स्टेट ऑफ मोशन एंड मे फॉल डाउन फ्रॉम द रूफ. टू अवॉइड द फॉलिंग ऑफ द लगेज, इट इज टाइड विद अ रोप ऑन द रूफ ऑफ अ बस और कार. Question number 5. Define inertia of motion and inertia of direction by giving one example of each. Answer is, inertia of motion, the tendency of an object to oppose a change in its state of uniform linear motion by itself is called the inertia of motion. Next, inertia of direction, the tendency of an object to oppose any change in its direction of motion is called the inertia of direction. नीचे दोनों के एक एग्जाम्पल्स मैंने दिया है. नंबर 1 एग्जाम्पल ऑफ इनर्शिया ऑफ मोशन का एग्जाम्पल क्या है? एन एथलीट रन सम डिस्टेंस बिफोर टेकिंग अ जंप. एन एग्जाम्पल ऑफ इनर्शिया ऑफ डायरेक्शन, स्पार्क्स प्रोड्यूस ड्यूरिंग शार्पनिंग ऑफ अ नाइफ और अ ब्लेड ऑफ सीजर्स अगेंस्ट अ ग्राइंडिंग व्हील लीव द रिम ऑफ द व्हील टेंजेंशियली ड्यू टू द इनर्शिया ऑफ डायरेक्शन. क्वेश्चन नंबर 6. स्टेट द 3 लॉज ऑफ मोशन. Answer is, the 3 laws of motion are, number 1, Newton's first law of motion states that an object maintains its state of rest or of uniform linear motion unless compelled by some external unbalanced applied force. Second law of motion states that the rate of change of momentum of an object is directly proportional to the applied unbalanced force and the change in momentum takes place in the direction of applied force. Third is, Newton's third law of motion states that to every action there is an equal and opposite reaction. Question number 7. How would you derive a mathematical formula to measure force using second law of motion? Define the unit of force using this formula. This is given on page number 75. Starts after the second law of motion under the heading mathematical formulation till F is equal to MA 3.5 की जो equation है वहां तक आपको लिखना है. और ये आपको मिलेगा पेज नंबर 76, यानी कि 75 और 76 दोनों पर ही आपको ये आंसर मिलेगा. तो आई विल शो यू. सो यू कैन सी हियर, दिस इज पेज नंबर 75 और मैथमेटिकल फॉर्मुलेशन ऑफ सेकंड लॉ ऑफ मोशन की हेडिंग आपको दिख रही है. यहां से आप लोग लिखना स्टार्ट करेंगे
और ये फिगर भी आपको बनाना है 3.11 का। और नेक्स्ट पेज पे 76 पेज नंबर पे आपको इसको पूरा 3.5 इक्वेशन तक लिखना है, यानी कि यहां तक आपको लिखना है F=ma, यहां तक आपको ये पूरा आंसर लिखना है आंसर नंबर 7 में। क्वेश्चन नंबर 8, स्टेट न्यूटन सेकेंड लॉ ऑफ मोशन, गिव एनी टू इंस्टेंसेस ऑफ एप्लीकेशन ऑफ दिस लॉ फ्रॉम योर डेली लाइफ। क्वेश्चन नंबर 8 का फर्स्ट पार्ट यानी कि न्यूटन सेकेंड लॉ आपको दोबारा से लिखने की जरूरत नहीं है, हम ऑलरेडी दो बार लिख चुके हैं, लेकिन इसके सेकेंड पार्ट का जो आंसर है वो पेज नंबर 77 पे दिया हुआ है, जो कि पॉइंट नंबर 3 और 7 है। इसमें आप कोई भी दो पॉइंट्स लिख सकते हैं, जरूरी नहीं है कि आप यही दो पॉइंट्स लिखेंगे, तो वो आपके विश पे डिपेंड करता है। तो आई विल शो यू इन द बुक, दीज आर द एप्लीकेशन ऑफ न्यूटन सेकेंड लॉ ऑफ मोशन। इसमें मैंने आपको पॉइंट नंबर 3 और पॉइंट नंबर 7 ये दिया है। इसके अलावा अगर आप कोई और एक्स्ट्रा पॉइंट लिख सकते हैं, या फिर आप ये दोनों पॉइंट्स नहीं लिखना चाहते हैं, तो एप्लीकेशन के कोई भी दो पॉइंट्स आप अपनी मर्जी से भी लिख सकते हैं। क्वेश्चन नंबर 9, हाउ कैन द फर्स्ट लॉ ऑफ मोशन बी मैथमेटिकली स्टेटेड फ्रॉम द मैथमेटिकल एक्सप्रेशन फॉर द सेकेंड लॉ ऑफ मोशन। इट इज गिवन ऑन पेज नंबर 77, थर्ड पैराग्राफ, स्टार्टिंग विद द हेडिंग सेकेंड लॉ ऑफ मोशन। तो यहाँ आप देख सकते हैं, यहाँ पे हेडिंग डली हुई है, सेकेंड लॉ ऑफ मोशन इज कंसिस्टेंट विद द फर्स्ट लॉ ऑफ मोशन। तो ये पूरा पैराग्राफ आपको लिखना है वाइस वर्सा तक, एज पर द मैथमेटिकल एक्सप्रेशन से लेके वाइस वर्सा तक आपको पूरा लिखना है। क्वेश्चन नंबर 10, डिराइव एन एक्सप्रेशन फॉर कैलकुलेशन ऑफ फोर्स। सो इन क्वेश्चन नंबर 10 हमें करना क्या है, हमको F=ma को डिराइव करना है। तो यहाँ पे हम देखेंगे एक ऑब्जेक्ट है जिसका मास m है और उस पर एक एक्सटर्नल फोर्स लग रहा है कैपिटल F, उसकी इनिशियल वेलोसिटी u है और फाइनल वेलोसिटी v है। यहाँ पे pi और pf जो है वो मोमेंटम है, इनिशियल मोमेंटम mu है और फाइनल मोमेंटम mv है। तो यहाँ पे जो इक्वेशन है, F इज प्रोपोर्शनल टू डेल्टा पी अपॉन टी, वेयर डेल्टा पी इज चेंज इन मोमेंटम। सो F प्रोपोर्शनल टू डेल्टा पी मतलब हो जाएगा फाइनल मोमेंटम माइनस इनिशियल मोमेंटम डिवाइडेड बाय 2, सो दिस विल बिकम F प्रोपोर्शनल टू, अब हम पोटेंशियल सॉरी मोमेंटम का वैल्यू लिखेंगे, फाइनल को इनिशियल से हम माइनस कर देंगे, तो वी विल गेट mv माइनस mv अपॉन टी। नेक्स्ट स्टेप में हम क्या करेंगे, F प्रोपोर्शनलिटी का साइन लगाएंगे, m को कॉमन लेंगे, v माइनस v अपॉन टी। अब इसके आगे हम देखेंगे कि यहाँ पे मैंने देखिए राइट हैंड साइड पे लिखा हुआ है, अकॉर्डिंग टू इक्वेशन ऑफ मोशन v इज इक्वल टू यू प्लस ए टी होता है। अगर हम इसमें से एक्सेलरेशन को फाइंड आउट करेंगे तो a इज इक्वल टू क्या हो जाएगा, v माइनस यू अपॉन टी, यानी कि यहाँ पे जो हमने इक्वेशन लिखी हुई है f प्रोपोर्शन टू m v माइनस यू अपॉन टी को, v माइनस यू अपॉन टी को हम a लिख सकते हैं, तो यहाँ पे हो जाएगा f इज प्रोपोर्शनल टू मास इंटू एक्सेलरेशन। तो यहाँ पे हम f इज इक्वल टू ये जो आपका प्रोपोर्शनलिटी का साइन है उसको हम k लिख सकते हैं, प्रोपोर्शनलिटी कॉन्स्टेंट ma, और k की वैल्यू अगर हम 1 रखते हैं तो विल गेट f इज इक्वल टू ma। तो इस तरह से ये आपकी डेरिवेशन डिराइव हो गई, एक्सप्रेशन डिराइव हो गया है। नेक्स्ट इज क्वेश्चन नंबर 11, एस्टैब्लिश द रिलेशन f इज इक्वल टू ma फ्रॉम न्यूटन सेकेंड लॉ ऑफ मोशन। ये हम ऑलरेडी क्वेश्चन नंबर 7 में कर चुके हैं, तो इट इज सेम एज क्वेश्चन नंबर 7। तो इफ यू वॉन्ट टू राइट इट अगेन यू कैन राइट, अदरवाइज यू कैन स्किप दिस क्वेश्चन। देन कम्स क्वेश्चन नंबर 12, डज मोमेंटम हैव डायरेक्शन, इफ येस हाउ इज इट स्पेसिफाइड, बी नेम टू फैक्टर्स ऑन विच चेंज ऑफ मोमेंटम डिपेंड्स। सो हियर इज द आंसर फॉर क्वेश्चन नंबर 12, ए पार्ट का आंसर है, मोमेंटम हैज बोथ मैग्नीट्यूड एज वेल एज डायरेक्शन, दस मोमेंटम इज अ वेक्टर क्वांटिटी, डायरेक्शन ऑफ मोमेंटम पी ऑफ एन ऑब्जेक्ट इज सेम एज द डायरेक्शन ऑफ इट्स वेलोसिटी वी। बी का आंसर है, मोमेंटम डिपेंड्स अपॉन मास एंड वेलोसिटी। क्वेश्चन नंबर 13, ड्रॉ ग्राफ शोइंग डिपेंडेंस ऑफ मोमेंटम ऑफ एन ऑब्जेक्ट ऑन ए इट्स मास एंड बी इट्स वेलोसिटी। आंसर नंबर 13 इज गिवन ऑन पेज नंबर 75, फिगर नंबर 3.10। दोनों ही ग्राफ्स को आपको कॉपी में ड्रॉ करना है। सो दिस इज फिगर नंबर 3.10 जो कि पेज नंबर 75 पे है, और ये दोनों ए और बी दोनों ग्राफ आपको कॉपी में ड्रॉ करना है। क्वेश्चन नंबर 14, स्टेट द एक्शन एंड रिएक्शन इन द फॉलोइंग। ए अ स्विमर स्विमिंग इन अ स्विमिंग पूल, बी लॉन्चिंग ऑफ अ रॉकेट, सी फ्लाइट ऑफ अ बर्ड। आंसर इज फर्स्ट का फर्स्ट स्टेटमेंट क्या था हमारा, अ स्विमर स्विमिंग इन अ स्विमिंग पूल।
सो यहाँ पर रिएक्शन फोर्स और एक्शन फोर्स को कैटेगराइज कर दिया है. तो फर्स्ट विल सी रिएक्शन फोर्स. यहाँ पे देखेंगे द वॉटर पुशेज बैक ऑन द स्विमर एंड पुशेज हर फॉरवर्ड. ये हो गया रिएक्शन फोर्स. और एक्शन फोर्स क्या होगा, द स्विमर पुशेज अगेंस्ट द वॉटर. थर्ड सेकेंड आपको दिया है लॉन्चिंग ऑफ अ रॉकेट. इसमें एक्शन फोर्स क्या है, हॉट गैसेस एस्केप थ्रू अ नोजल विद अ ग्रेट फोर्स इन अ बैकवर्ड डायरेक्शन. ये एक्शन फोर्स है. एंड हॉट गैसेस एक्सर्ट एन इक्वल फोर्स ऑफ रिएक्शन ऑन जेट प्लेन और रॉकेट. इट इज अ रिएक्शन फोर्स. थर्ड ऑप्शन है, थर्ड जो आपको ऑप्शन दिया हुआ है फ्लाइट ऑफ अ बर्ड. इसमें एक्शन फोर्स क्या है, वाइल फ्लाइंग द बर्ड पुशेज एयर बैकवर्ड विद हिज विंग्स. इट इज अ एक्शन फोर्स. और रिएक्शन फोर्स क्या हो गया, इन टर्न्स एयर एक्सर्ट एन इक्वल रिएक्शन फोर्स ऑन द बर्ड. तो ये आपके एक्शन और रिएक्शन पार्ट हो गए इन जो आपको तीन ऑप्शन दिए हुए थे. क्वेश्चन नंबर 15, स्टेट न्यूटन्स थर्ड लॉ ऑफ मोशन, हाउ विल यू वेरीफाई इट एक्सपेरिमेंटली. सो हियर इट इज, पेज नंबर 79 पे देखिए स्टेटमेंट लिखा हुआ है ना. स्टेटमेंट के नीचे आप देखेंगे कि न्यूटन्स की थर्ड लॉ लिखी हुई है. ये न्यूटन थर्ड लॉ जो आपको पूरा लिखना है, जो आपको बोल्ड ब्लैक से लिखा हुआ है, ये पूरा आपको नोट डाउन करना है. देन नेक्स्ट पेज पे ये आपको एक्सपेरिमेंट दिख रहा है, ये एक्सपेरिमेंट आपको पूरा लिखना है अलॉन्ग विद दिस डायग्राम. ये डायग्राम में फिगर 3.15 आपको दिया हुआ है, ये फिगर भी आपको बनाना है और ये आंसर भी. ये सेकंड पार्ट है उसी क्वेश्चन का, राइट. क्वेश्चन नंबर 16, स्टेट यूनिवर्सल लॉ ऑफ ग्रेविटेशन एंड एक्सप्रेस इट मैथमेटिकली. व्हाट इज द वैल्यू ऑफ कैपिटल जी. दिस आंसर इज गिवन ऑन पेज नंबर 82. सो वी विल सी पेज नंबर 82. ये आपका पेज नंबर 82 पे आप देखेंगे स्टेटमेंट ऑफ द लॉ लिखा हुआ पिंक कलर से हाईलाइटेड किया हुआ है. ये आपको पूरी लॉ लिखनी है इसकी, और ये आपको यहां से लेके मैथमेटिकल एक्सप्रेशन से लेकर आपको पूरा नीचे आप देखेंगे लास्ट इक्वेशन आ रही है, दैट इज 3.8 तक आप लिखेंगे. देन यू विल मूव टू नेक्स्ट पेज. पेज नंबर 83 पे आपको ये न्यूमेरिकल वैल्यू ऑफ कैपिटल जी भी कॉपी में नोट डाउन करनी है. क्वेश्चन नंबर 17, स्टेट न्यूटन्स लॉ ऑफ ग्रेविटेशन, व्हाट डू यू मीन बाय यूनिवर्सल कांस्टेंट ऑफ ग्रेविटेशन कैपिटल जी. व्हाट इज एसआई यूनिट ऑफ कैपिटल जी. पार्ट ए का आंसर मैंने लिख दिया है, पार्ट बी का आंसर आपको पेज नंबर 82 पे मिलेगा. तो फर्स्ट वी विल सी द पार्ट वन का आंसर क्या है. न्यूटन्स लॉ ऑफ ग्रेविटेशन, एवरी पार्टिकल ऑफ मैटर अट्रैक्ट्स एवरी अदर पार्टिकल ऑफ मैटर विद अ फोर्स डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू द प्रोडक्ट ऑफ द मासेस एंड इनवर्सली प्रोपोर्शनल टू द स्क्वायर ऑफ द डिस्टेंस बिटवीन देम. नाउ ये आपका पार्ट ए का आंसर हो गया. पार्ट बी का आंसर के लिए हम पेज नंबर 82 पे चलेंगे. हेयर इट इज, जिस पेज नंबर 82, यहाँ पे दो ब्लू से आपको ब्लू हेडिंग्स दिखाई दे रही हैं. दो हेडिंग्स यहाँ पे लिखी है, यूनिवर्सल ग्रेविटेशनल कांस्टेंट कैपिटल जी और एसआई यूनिट ऑफ कैपिटल जी. ये दोनों पैराग्राफ आपको सेकेंड पार्ट के लिए लिखना है. क्वेश्चन नंबर 18, ब्रीफली एक्सप्लेन द इम्पोर्टेंस ऑफ द लॉ ऑफ ग्रेविटेशन. आंसर नंबर 18 इज गिवन ऑन पेज नंबर 83, सेकेंड पैराग्राफ ऑनवर्ड्स. सिक्स पॉइंट्स वहां पे दिए हैं और सारे सिक्स पॉइंट्स आपको लिखना है. तो पेज नंबर 83 पे आप देखेंगे सेकेंड पैराग्राफ में हेडिंग देखेंगे इम्पोर्टेंस ऑफ यूनिवर्सल लॉ ऑफ ग्रेविटेशन. तो आपको यहां से लिखना है सम सच एग्जाम्पल्स आर एज फॉलोज, और इसमें आपको पूरे सिक्स पॉइंट्स आपको लिखने हैं, ठीक है. ऊपर का हेडिंग लिखना है और इस पैराग्राफ की लास्ट लाइन से लेके ये सिक्स पॉइंट्स जितने भी दिए हैं ये सारे आपको इस आंसर से लिखने हैं. क्वेश्चन नंबर 19, व्हाट इज ग्रेविटी, हेंस डिफाइन एक्सीलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी स्मॉल जी, इज इट अ यूनिवर्सल कॉन्स्टेंट. इट इज गिवन ऑन पेज नंबर 83, सो वील मूव टू पेज नंबर 83. तो ये आपका पेज नंबर 83 है और यहां से डेफिनेशन आप लिखेंगे द ग्रेविटेशनल फोर्स ऑफ द अर्थ इज कॉमनली टर्म्ड एज ग्रेविटी, राइट. और इसको आप यहां तक भी लिख सकते हैं, दस ग्रेविटी इज द ग्रेविटेशनल फोर्स एक्सर्टेड बाय द अर्थ ऑन द ऑब्जेक्ट सिचुएटेड ऑन इट्स सरफेस और नियर इट. यहां तक आप इसको जितना बोल्ड में लिखा हुआ ये पूरा आप लिखेंगे. अब क्वेश्चन नंबर 19 का सेकेंड पार्ट जो कि पेज नंबर 84 पे दिया हुआ है, और यहां पे आप देखेंगे थर्ड पैराग्राफ, फर्स्ट सेकेंड एंड थर्ड पैराग्राफ. थर्ड पैराग्राफ में आप यहां से लिखना स्टार्ट करेंगे द एक्सीलरेशन ऑफ अ फ्रीली फॉलिंग ऑब्जेक्ट इज कॉल्ड द एक्सीलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी, ठीक है. यहां तक आपको सेकेंड पार्ट लिखना है. थर्ड पार्ट के लिए आपको लिखना है नो स्मॉल जी इज नॉट अ यूनिवर्सल कॉन्स्टेंट. क्वेश्चन नंबर 20, यूजिंग न्यूटन्स यूनिवर्सल लॉ ऑफ ग्रेविटेशन एंड सेकेंड लॉ ऑफ मोशन फाइंड द मैथमेटिकल एक्सप्रेशन फॉर एक्सीलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी ऑन द सर्फेस ऑफ द अर्थ. This answer is given on page number 84, third paragraph. Expression for small g आपको पूरा लिखना है, जहां पे आपका last expression आएगा small g is equal to
dm upon r square. So we will see page number 84. So this is answer. Expression of g आपको पूरा यहां तक लिखना है. ये आपका लास्ट इक्वेशन आ रहा है 3.12. यहां तक आपको पूरा ये एक्सप्रेशन ऑफ जी से ये फुल आपको लिखना है, राइट. दिस इज योर आंसर नंबर 20. क्वेश्चन नंबर 22 वी आर नॉट डूइंग, सो वी विल डूइंग नाउ. वी विल मूव टू क्वेश्चन नंबर 22. डिफाइन मास एंड वेट ऑफ एन ऑब्जेक्ट एंड स्टेट देयर एसआई यूनिट्स. क्वेश्चन नंबर 22 का आंसर आपका पेज नंबर 87 पे है, जहां पे वेट और मास का हेडिंग दिया हुआ है. उसी के अंडर आपको वेट और मास की डेफिनेशन लिखनी है और उनकी एसआई यूनिट लिखनी है. बस ये दो ही काम करने हैं, डेफिनेशन एंड एसआई यूनिट. हियर इट इज, इट इज पेज नंबर 87. यहाँ पे मास की डेफिनेशन दी हुई है. द मास ऑफ एन ऑब्जेक्ट इज अ मेजर ऑफ इट्स इनर्शिया. उसके बाद नीचे देखिए सेकेंड लाइन में इसकी यूनिट दी हुई है, द एसआई यूनिट ऑफ मास इज किलोग्राम, राइट. देन आप और नीचे आएंगे तो वेट की हेडिंग दी हुई है और उसकी डेफिनेशन भी लिखी हुई है. तो आपको वेट की डेफिनेशन लिखनी है एंड देन आफ्टर आपको वेट की एसआई यूनिट, यहां पे आप देखेंगे एसआई यूनिट ऑफ वेट इज न्यूटन. इसकी आपको सिर्फ डेफिनेशन लिखनी है और यूनिट लिखनी है, एसआई यूनिट लिखनी है. ऐसे आपको मास की डेफिनेशन और एसआई यूनिट लिखनी है. क्वेश्चन नंबर 23, डिस्टिंग्विश बिटवीन मास एंड वेट. आंसर आपका 23 गिवन है, पेज नंबर 88 पे एक टेबल है 3.2 और पूरी टेबल को आपको कॉपी में एज इट इज बनाना है. यू कैन सी टेबल 3.2 जो कि पेज नंबर 88 पे है. इसमें आपको वेट और मास दोनों के बीच में डिफरेंस दिया हुआ है. तो ये टेबल आपको पूरा इस आंसर के लिए बनाना है. क्वेश्चन नंबर 24, एन ऑब्जेक्ट इज जस्ट ड्रॉप्ड फ्रॉम अ हाइट एच टू फॉल फ्रीली अंडर ग्रेविटी. फाइंड एक्सप्रेशन फॉर ए एंड बी. इन दोनों के एक्सप्रेशन आपको लिखने हैं. ए क्या है, टाइम टेकन बाय द ऑब्जेक्ट टू रीच द ग्राउंड, टाइम का एक्सप्रेशन निकालना है. दूसरा, फाइनल वेलोसिटी विद व्हिच इट रीचेस द अर्थ. टाइम और वेलोसिटी का एक्सप्रेशन आपको इसमें लिखना है. सो हियर आई हैव रिटन आंसर फॉर यू. टाइम टेकन बाय द ऑब्जेक्ट टू रीच द ग्राउंड विल बी टाइम ऑफ फॉल, स्मॉल टी इज इक्वल टू रूट टू एच अपॉन जी, राइट. एंड फाइनल वेलोसिटी विद व्हिच इट रीचेस द ग्राउंड विल बी वी इज इक्वल टू रूट टू जी एच. पेज नंबर 85 का लास्ट पैराग्राफ आपको इसमें और भी लिखना है साथ में. ये पेज नंबर 85 पे देखेंगे आप, ए वाला जो हेडिंग दिया है इसके लास्ट में आप देखेंगे. तो आप इसको क्या करेंगे, पहले जैसे मैंने आपको दिखाया था, पहले आप वो लिखने के बाद में आपको इसको थोड़ा सा डिराइव करके भी दिखाना है. बिकॉज इट इज अ लॉन्ग आंसर, तो आपको इसको डिराइव करके भी दिखाना पड़ेगा. तो यू विल स्टार्ट राइटिंग फ्रॉम हेयर, ठीक है. तो आप द ऑब्जेक्ट रीचेस द अर्थ सर्फेस से लेकर आपको पूरा यहां तक ये आंसर लिखना है आफ्टर राइटिंग दोज एक्सप्रेशन, राइट. लास्ट क्वेश्चन ऑफ दिस पार्ट, क्वेश्चन नंबर 25. अ बॉल इज थ्रोन वर्टिकली अपवर्ड फ्रॉम द ग्राउंड विद एन इनिशियल वेलोसिटी यू. Find an expression for the maximum vertical distance covered by it before it start falling backwards on the ground. Answer 25 is given on page number 86. Page number 86 में आप यहां देखेंगे B इसके अंदर जो heading लिखी हुई है, let an object be thrown from the ground in a vertical upward direction with an initial velocity u. ये पूरा expression आपको पूरा derivation लिखना है and you will start writing from here until यहां तक. द ऑब्जेक्ट विच रीच द ग्राउंड विद द स्पीड यू बट इट्स डायरेक्शन ऑफ मोशन इज डाउनवर्ड. ये पूरा पैराग्राफ आपको इसमें लिखना है. सो विद दिस हमारा लॉन्ग आंसर्स वाला पार्ट भी कंप्लीट हो गया है. नेक्स्ट वीडियो वी विल टॉक अबाउट द न्यूमेरिकल पार्ट.